ना ही सुनने वालियां दे कुछ पल्ले पवे। इस करके ये बेनती है भाई ने एक बार एक थां ते सैट कर दिओ जिहो जिहा भी है, ये बार बार ना कदे घट करी वध करी जाओ। थोड़ा जिहा अपने पास वक्त है, जे तुहाडे लाउड स्पीकर की सैटिंग दे विच ही लंघ गया फिर तो इत्थे आके आपां खट लिया। इस करके इनू एक बार सैट कर दिओ। हाँ, साध संगत जदों इत्थे रेडियो साहब आके महापुरखों की शरण दे विच उन्होंने गुरु घर की सेवा शुरू कर दी, खान पान भी घटा दिता, लिबास भी बड़ा सादा और शरीर के उपर ततिक्षा, शरीर के उपर